हम सब के मध्य में परम पूज्य प्रातः स्मरणीय अर्चनीय वंदनीय भारतवर्ष की अध्यात्म जगत के शिखरस्थ महापुरुष श्री सद्गुरुदेव भगवान की। आज भगवान श्री जगन्नाथ की हम सब पर प्रत्यक्ष कृपा हुई। अब तक तो हम भगवान श्री जगन्नाथ के अर्चा स्वरूप का दर्शन कर रहे थे, पर आज पूज्यपाद प्रातः स्मरणीय अर्चनीय वंदनीय त्याग तपस्या सदाचार के मूर्तिमंत स्वरूप और भारतवर्ष की सनातन वैदिक परंपरा के शिखरस्थ महापुरुष, जिनकी वाणी को सुनकर दास के जैसे अनेक जीव भगवत पथ पर चलकर भगवान के यश का गान कर रहे हैं, ऐसे पूज्यपाद सद्गुरुदेव भगवान विराजे हैं। उनके श्री चरणों में दास कोटिशा दंडवत प्रणाम कर रहा है। जहां गुरुदेव बैठ जाए वहां हमारे जैसे दीपक को बोलना धृष्टता का ही परिचय है। पर महाराज जी, आज जीवन में सब कुछ प्राप्त हो गया आपके आने से। आज साक्षात भगवान जगन्नाथ जी ने अनुग्रह कर दिया। समस्त वैष्णव जनों को आपके दर्शन की अभिलाषा थी, आपने अत्यंत कृपा करके हम सब पर अनुग्रह किया। तो आज महाराज जी के चरणों में प्रार्थना है, क्योंकि महापुरुषों का अपना एक समय है, संतों का क्षण और अन्न का कण कभी भी व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। इसलिए महाराज जी के श्री चरणों में सदैव कोटिशा दंडवत प्रणाम करते हुए पूज्य गुरुदेव के चरणों में प्रार्थना है, आप हम सब वैष्णव जनों को अपना मंगल आशीर्वाद प्रदान करें। पूज्यपाद गुरुदेव भगवान। श्री सीतारामचंद्र भगवान की, श्री राधा माधव भगवान की जय हो, श्री जगन्नाथ महाप्रभु की जय, श्री नीलाद्रि क्षेत्र की जय, श्री भागवत भगवान की जय हो, श्री व्यास जी महाराज की जय हो, श्री सुखदेव भगवान की जय हो, श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय जय। श्री राधे श्याम। हरि ओम तच्छंजोरा वृणीमहे गातुं यज्ञाय गातुं यज्ञपतये दैवी स्वस्तिरस्तु नः स्वस्तिर्मानुषेभ्यः ऊर्ध्वं जिगातु भेषजं शन्नो अस्तु द्विपदे सं चतुष्पदे विश्वानि देव सवितर्दुरितानि पराशुभ जदभद्रं तन्न आशुभ नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने सुभद्रा प्राणनाथाय जगन्नाथाय मंगलम्। लक्ष्मीनाथ समारंभां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम्। शाण्डिल्यावयवं शवारिदविधुं श्रीकोसलेशार्चकं विश्वक्सेन यतीन्द्रदेशिकपदद्वन्द्वारविन्दाश्रितं स्वाचार्येषु यतौ जगद्गुरुवरे श्रीरामनारायणे नित्यं सक्तमतिं जगद्गुरुवरं श्रीवासुदेवं भजे। अस्मद्गुरुभ्यो नमः, अस्मत्परमगुरुभ्यो नमः, अस्मत्सर्वगुरुभ्यो नमः। श्रीमते रामानुजाय नमः।
बार भगवान के मंगल में नाम का समुच्चारण कर ले, फिर थोड़ी सी बात कहेंगे। सीताराम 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 जय सीताराम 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 जय सीताराम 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 जय सीताराम सीताराम जगन्नाथ महाप्रभु की, श्री बलभद्र भगवान की, श्री सुभद्रा महारानी की, श्री विमला देवी की, नीलाद्रि क्षेत्र की भागवत भगवान की जय जय श्री राधे श्याम। परमाध्यक्ष अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक सर्वेश्वरेश्वर भक्तवांछा कल्पतरु भगवान श्री जगन्नाथ महाप्रभु, जिनकी पावन सन्निधि में, जिनकी मंगलमयी छत्र छाया में विराजमान होकर आप सभी लोग श्रीमद् भागवत महापुराण की मंगलमयी चर्चा पूज्य व्यास जी के द्वारा श्रवण कर रहे हैं। व्यासपीठ पर विराजमान श्रद्धेय अनंत श्री विभूषित श्री मलूक पीठाधीश्वर एवं रैवासा धाम पीठाधीश्वर श्रीमद् जगत गुरु द्वाराचार्य पूज्य स्वामी श्री राजेंद्र दास जी महाराज के कृपा पात्र अनुग्रह पात्र श्री अंकित कृष्ण आचार्य जी, जिनको प्यार से लोग बटू जी कहते हैं, पूज्य व्यास जी महाराज, अन्य समस्त आचार्य विप्रवृंद, इस कथा में पधारे सभी श्रद्धालु भक्तजन, धर्मानुरागी सज्जनों, श्रद्धामयी माता, जगन्नाथपुरी में इस नीलाद्रि क्षेत्र में विराजमान होकर भगवान की मंगलमयी कथा भागवत जी की चर्चा सुनने का अवसर मिले, ये साधारण पुण्य नहीं है। भाग्योदयेन बहुजन्म समर्जितेन सत्संगमं च लभते पुरुषो यदा अज्ञान हेतु कृत मोह मदांधकार नाशम विधाय ही तदोदयते विवेक। जीव का जब भाग्योदय होता है, अनेक जन्मों के पुण्य प्रकट होते हैं, तब उसे ऐसा सुंदर पवित्र अवसर मिलता है, ऐसी संगति मिलती है, ऐसा वातावरण मिलता है। और पूज्य व्यास जी तो जिन महापुरुष के चरणाश्रित हैं, उन महापुरुष की कीर्ति, उनका वैदुष्य पूज्य श्री मलूक पीठाधीश्वर जी का और उनकी तपस्या साधना विश्व विदित है। संत समाज के सिरमौर पूज्य महाराज श्री, उनके चरणों का आश्रय मिला, यही सबसे बड़ी धन्यता है और यही सबसे बड़ी विशेषता है। ऐसे दिव्य महापुरुष का आश्रय मिले तो जीवन में कुछ भी अलभ्य नहीं है, सब कुछ प्राप्त हो जाता है। और यही शिष्य का धर्म भी है कि वो अपने आचार्य के वैभव को जन जन तक पहुंचाए, उनकी कीर्ति का विस्तार करे। हमारे यहाँ आचार्यों ने कहा कि शिष्य का धर्म है कि गुरु जी का प्रकाश करे, ऐसा आचरण करे, ऐसा जीवन जिए कि लोग
उसको पूछने के पहले ये पूछें कि ये किसके शिष्य हैं, किस गुरु ने इनको ऐसी शक्ति और प्रेरणा दी। उस गुरु का हम दर्शन करें। शिष्य का आचरण और तपस्या ऐसी हो कि गुरु का प्रकाश हो। गुरुम प्रकाशयेत धीमान, बुद्धिमान शिष्य को अपने गुरु का, आचार्य का प्रकाश करना चाहिए, सबको बताना चाहिए, उनके यश कीर्ति का विस्तार करना चाहिए। और गुरु जी ने जो मंत्र दिया कान में, वो किसी को नहीं बताना चाहिए, वो छिपा के रखना चाहिए। गुरुम प्रकाशयेत धीमान मंत्रम यत्नेन गोपयेत अप्रकाशाभ्याम क्षीयेते संपदा। अगर व्यक्ति गुरु का प्रकाश न करे और जो मंत्र प्रकाशित नहीं करना चाहिए उसको प्रकाशित करे, सबके सामने बोलने लग जाए, तो यह विपरीत स्थिति आने पर कहते हैं क्षीयेते संपदायुषी, संपदा और आयु दोनों क्षीण हो जाती है। तो ऐसे महापुरुष आचार्य के आप कृपा पात्र हैं, यह आपका परम सौभाग्य है। और पूज्य महाराज श्री मलूक पीठाधीश्वर जी महाराज, हम सब बचपन में बहुत साथ रहे। वृंदावन में जब हम सन 90-91 के दौर में जाते थे तो पूज्य महाराज श्री जी उस समय स्वाध्याय करते थे, तपोमय जीवन था उस समय का, हम सबका स्नेह और संबंध है। और पूज्य महाराज श्री की आप कृपा पात्र ऐसी सुंदर मंगलमयी कथा श्रवण करा रहे हैं, व्यासपीठ पर विराजमान होकर। यही सबसे बड़ी समाज की सेवा है। अभी मैंने कोई बता रहा था कि लोग कहते हैं साधु कौन, संत कौन, गुरु कौन। बोले जो बड़े बड़े प्रकल्प, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री लगाए। बोले इंडस्ट्री लगाने वाला गुरु नहीं होता। गुरु कौन? बोले जो समाज को चरित्र की शिक्षा, आचरण की शिक्षा, संस्कार से भर दे और जीव को भगवान की ओर जोड़े, ये गुरु का काम है। इंडस्ट्री लगाना तो उद्योगपतियों का काम है, इंडस्ट्री उद्योगपति लगाता है। और बाकी जो समाज का कार्य है वो सरकार का कार्य है, सरकार करती है। सरकार उसी के टैक्स लेती है हमसे, तो सरकार का काम है वो देश की रक्षा करे, सारे कार्य करें, हम भी उसमें सहयोग करेंगे। लेकिन हम संतों का, भगवत भक्तों का, आचार्यों का तो उद्देश्य है कि भारतीय संस्कृति, वेद शास्त्र, हमारी परंपराएं, हमारा संस्कार ये सुरक्षित हो, लोगों के अंदर हम इस संस्कार को स्थापित करें। यही भारत है। आज राष्ट्रीयता की बात की जाती है। विचार करो राष्ट्रीयता क्या है? राष्ट्र का मतलब केवल एक देश की एक निश्चित सीमा ही नहीं होती, और उस सीमा के अंदर बनी हुई बिल्डिंग, मकान, नगर, शहर ही राष्ट्र नहीं होता। इन सब के साथ राष्ट्र एक संस्कृति है, राष्ट्र एक हमारी परंपरा है, राष्ट्र हमारी एक धरोहर है जो पीढ़ियों से हम अपनी अगली पीढ़ियों को हस्तांतरित करते चले आए। उन चीजों को जो हमारे पूर्वजों ने ज्ञान विज्ञान सजो करके रखा पुराण में, शास्त्र में, उन चीजों को हम जन जन तक पहुंचाकर कथा के माध्यम से, सत्संग के माध्यम से लोगों के अंदर मानवता का संस्कार स्थापित करें। यही भारत का गौरव है और यही भारतीयता है और यही राष्ट्र की सबसे बड़ी सेवा है। हम इसी को राष्ट्रभक्ति मानते हैं कि राष्ट्रभक्ति यही है कि हम लोगों को संस्कारवान बना करके उन्हें भगवत भक्ति की प्रेरणा देकर उनके मानव जीवन को सुव्यवस्थित करें और मानव जीवन के बाद का जो उत्तर काल का जीवन है वह उत्तम गति प्राप्त हो और हम भगवान के चरणों में पहुंचे। इसी उद्देश्य से श्रीमद् भागवत की कथा, रामायण जी की कथा और ये विभिन्न परंपराएं हजारों वर्षों से हमारे भारतवर्ष में चली आई। आज जगन्नाथपुरी में संयोग ऐसा बना कि मैं भी कथा के ही क्रम में जगन्नाथपुरी आया और ये कथा तो कहां से कहां व्यक्ति को पहुंचाती है और कहां कहां ले जाती है। ठाकुर जी जहां जहां घुमावे वहां वहां संत लोग घूमते रहते। तो ठाकुर जी की कृपा भई, जगन्नाथपुरी में भागवत जी की सेवा करने का अवसर मिला और पूज्य महाराज श्री जी भागवत जी की सेवा कर रहे हैं। ये भागवत जी की सेवा ही है, कथा सुनाना भी एक सेवा है।
भागवत जी की, और सुनना भी सेवा है। ये भी भगवान की एक सेवा ही है, सेवा कहीं करिए। तो पूज्य बटुक जी महाराज यह सेवा जगन्नाथ भगवान के चरणों में अर्पित कर रहे हैं। आप सभी लोग सौभाग्यशाली हैं कि यहाँ विराजमान होकर के इस कथा को श्रवण कर रहे हैं। मैं तो यही कहूँगा कि खूब भगवान की ऐसी कृपा बरसे और गुरु जी का अमोघ आशीर्वाद आप पर रहे और सभी संतों का स्नेह प्रेम आपको मिले और ऐसे ही भगवान का गुणगान आप करें और खूब लोगों को आनंद प्रदान करें, सुख प्रदान करें। इसी कामना के साथ व्यासपीठ को मैं प्रणाम करता हूँ, व्यास जी को प्रणाम करता हूँ। व्यासपीठ की बहुत बड़ी मर्यादा होती है। इस व्यासपीठ पर जो विराजे वो भगवान का स्वरूप होता है और सबके लिए आदरणीय और वंदनीय होता है। तो व्यासपीठ को प्रणाम करते हुए हम वाणी को विराम देंगे। हम जानते हैं कथा में बहुत लोगों का वक्तव्य हो तो कथा का क्रम जो है और कथा का प्रवाह बिगड़ने लगता है, लेकिन कुछ औपचारिकता होती है। फिर भी व्यास जी को सारी कथाएं सुनानी भी है और क्रम भी है, तो हम ज़्यादा व्यवधान नहीं बनेंगे और बस इतना ही कह करके वाणी को विराम देते हैं। बोलो श्री सीतारामचंद्र भगवान की, श्री कृष्णचंद्र भगवान की, श्री वृंदावन बिहारी लाल की, श्री जगन्नाथ महाप्रभु की जय जय श्री राम। महाराज श्री ने कई बार मुझे संकेत किया कि विदिशा आना है, बनाएंगे, ठाकुर जी की कृपा होगी। और विदिशा में एक बार बहुत पहले हमने कथा की थी। एक माहेश्वरी भवन है, उसी माहेश्वरी भवन में श्री भक्तमाल जी की कथा आज से लगभग 12-14 वर्ष पहले वहाँ हमने की थी और विदिशा में जाते रहे हैं। फिर पधारेंगे और विदिशा में दर्शन करेंगे। श्री सीतारामचंद्र भगवान की जय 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 श्री राम। श्री जगन्नाथ भगवान ने हम सब पर अतिशय कृपा करी। महाराज जी दास बाल्यावस्था में परम शुद्ध है पूज्यपाद प्रातः स्मरणीय ब्रह्मलीन डॉक्टर श्री रामाधार उपाध्याय जी महाराज हमारे मध्य प्रदेश के बहुत अद्भुत विद्वान थे महाराज जी। और प्राय आपके संबंध में महाराज जी चर्चा करते थे। लगभग आज से 4 वर्ष पहले काशी में उनका शरीर पूरा हो गया। उन्होंने कई ग्रंथों का प्रकाशन किया महाराज जी, और एक उनका ग्रंथ है एकादशी व्रत निर्णय। एक बार उनकी आज्ञा हुई थी कि आपको श्री चरणों में पहुंचाएं, पर ऐसा संयोग बना नहीं। और आज भगवान जगन्नाथ की कृपा है, वो महाराज जी के द्वारा रचित ग्रंथ आपकी। ठाकुर जी से कहा सरकार कथा का फल क्या है? तो कथा का फल ये है कि साक्षात सदगुरुदेव भगवान हमको दर्शन देने पधार गए। महाराज जी का भी क्रम है कथा का। महाराज जी के चरणों में सदैव दंडवत प्रणाम है। महाराज जी का मंगल आशीर्वाद हम सब पर ऐसे बना रहे।